अगर आपको लगातार काफ़ी देर तक हिचकी आती रहती है, खाने पीने के बाद हिचकी शुरू हो जाना और आपकी हिचकी की जो प्रॉब्लम वो ठीक नहीं हो रही है, तो होम्योपैथिक में बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है कुपरम मेड 30 पोटेशियम आपको ये लेना है। ये आपको 2 बूंद सुबह को, 2 बूंद दोपहर को और 2 बूंद रात को लेना है। साथ में आपको कोल्ड चिकन 30 पोटेशियम ये भी लेना है। ये भी आपको 3 टाइम सुबह दोपहर रात ऐसे टंग में आपको 2 बूंद लेना। आप ये दवा कुछ टाइम लेंगे तो आपकी जो हिचकी की प्रॉब्लम वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी, पूरी तरह से जड़ से खत्म हो जाएगी।